हेलो फ्रेंड वेलकम बैक टू माय मिनी ब्लॉग। आज मु अपा को रोसे रे हेल्प करूची जेहेतु आज चिकेन होची मु आज चिकेन रोसे करूची। देखो एठी मोर आलू फ्राई हे गलानी, एठी मोर पियाज फ्राई होची। अपा एठी आटा रखी चंदी चकुड़ी बोली देखो मु वीडियो बनौची बोली अपा केमते पोज दउचंती आमे आज दी जण मिस के रोसे करूछु। मोर पियाजटा फ्राई हे आसिलानी ऑलरेडी। देखो मो पियाजटा गोल्डन ब्राउन हे गलानी सेतिरे मु एबे मसलाटा पकई देली अपा पटे अटा चकड़े लगी गलानी। अपा बहुत खुश, अपा बहुत भल लगे वीडियो बनैला बेले। अपा मु बेले बेले मत सब माने टाइम तो मिलेनी रोसे करने को। बेले बेले मो अपा को हेल्प करते रोसे कर एत भी भल रोसे मुझे कैनि, फिर भी जिते टाइम मिले मैं रोसे करने को ट्राए करे कहीं रोसे करवाटा मत बहुत ही पसंद। छाड़ देखो एबे मुझे मसलाटा कसुची ऑलरेडी मोर मसला कषि मैंने हल्का कषि आसिले लुण हलदी जीरा पाउडर पकईदबा तापर धनिया पाउडर पकईदबा एमती मोर जहाँ भी मसला था पकईदेली। एबे ताको तापर टमाटर पकईकी मसलाटा को भलसे कषिबा। मसला कषिगले एथर पकईदबा काश्मीरी चिल्ली पाउडर, कहीं काश्मीरी चिल्ली रेड चिल्ली पाउडर पकईदेले बेसी राग ही न था। तरकारीटा कलरफुल देखी पारे, तरकारी माने मसलाटा केते कलरफुल देखा जाउची। एबे कौन करिया ना से पकईदा चिकेन। एबे मैं चिकेन पकई देखी चिकेन भलसे टे कषिबा कहीं मसलार भी भलसे कषि हिनी। मसला सहित चिकेनटा कषिले चिकेन भी सीझी आसो मसलार गंधाटा भी चलଯିବ। एबे मसला कषि आसिलानी जेहेतु चिकेन भी कषि आसिलानी से आलू पकईदबा। आलू को पकई भलसे कषिबा। एबे मैं से पकई दउची चिकेन पाउडर पकई देकी ताको किछि समय पई छाड़ीदबा से हे जीव। तापर मते आज जीवार थिला आइनॉक्स मूवी देखिया पई आमे आसी पहुंची जाइछो आइनॉक्स। सुबह मोर बहुत ही एक्साइटेड अच्छु कहीं आज आम बहुत दिन पर मुवी देखापी आसु। एबे एंट्री टाइम आम एंट्री करुचु आम आसीचु आम सार सहित मुवी देखापी। और मुवीटा बहुत ही डरावन था कहीं आम देखा आसलु कंजूरिंग 4। ता मझे मुझे पॉपकॉर्न खाऊँ और निजर एंटरटेनमेंट करुच्ची खाई किसी न आसी एबे पई आसी बर्गर आ खाइबा को मत खाइबा समस्त कहते कि सब खाइबा मुझे सब खाइबापी मत भात रुटी खाइबा जमा कहबे मत सब फास्टफुड खाइबा कह फास्टफुड ता भर आमर मुवी एंडिंग आसी जाइए। देखो मुवी एंडिंग आसीगला एबे मुवी सरिया सरिया है लास्ट सीन ही एत भी डरावन नाला जहाँ भी बेस्ट। आबे फाइनाली आम मुवी सरी जाइए। एबे बड़ी पॉपकॉर्न को धरिकी आम घर को चलिलु रही। जय जगन्नाथ।